नमस्कार, मैं डॉक्टर शेर सिंह भरतपुर राजस्थान से। क्या आपका बच्चा जैसे मौसम चेंज होता है बार बार खांसता है? ज़्यादातर मामलों में ये एलर्जी, धूल मिट्टी या बार बार सर्दी जुकाम की वजह से होता है। लेकिन अगर खांसी 3 हफ्ते से ज़्यादा है और रात में ज़्यादा बढ़े, खून के साथ आए, तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क जरूर करें। और ऐसी अच्छी हेल्थ टिप्स जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे इंस्टाग्राम को फॉलो करें। धन्यवाद।